आए हुए तमाम बुजुर्गों, दोस्तों, हमारे नौजवान साथियों, सभी को मैं दिल से सलाम पेश करता हूँ। आज बहुत ही खुशी का माहौल है कि इस चिलचिलाती धूप में भी इस अखाड़े को दुल्हन की तरह सजाने का काम किया गया है। और सबसे ज्यादा मैं शुक्रगुजार हूँ यहाँ के आयोजकों का, जिन्होंने बहुत ही कम समय में दिन रात एक करके इस अखाड़े को, इस प्रोग्राम को, इस भीड़ को इस प्रकार से सजाने का काम किया है कि दिल गदगद सा हो गया है। और मैं हौसला अफजाई करना चाहूंगा इस दंगल के सदस्यों का, जिन्होंने कि बहुत ही कम समय में पूरी तरह से दंगल को एक भव्य रूप दिया है। और ये मेरी खुशकिस्मती है कि आप लोगों को भी यहाँ मुझे बोलने का मौका मिला है, मुझे मुख्य रूप से इस कार्यक्रम में शामिल होने का मौका मिला है। आज का दंगल अगर आप लोगों का प्रयास रहा तो एक ऐतिहासिक दंगल बनेगा। और हमारे सभी भाइयों को मैं ये बात कहना चाहूंगा कि हमारे क्षेत्र के लोगों में, हमारे पहलवानों में प्रतिभा की कोई कमी नहीं है। बस कमी है तो एक अच्छे से प्लेटफॉर्म की, और जो कि प्लेटफॉर्म की कमी रहने के कारण बहुत सा प्रतिभा गाँव समाज तक ही रह के सीमित हो जाता है। तो मैं चाहूंगा कि यदि आप लोगों का साथ मिला तो दिन रात एक करके आप लोगों को एक बढ़िया सा प्लेटफॉर्म दिलाने का काम करूंगा, जिससे कि हमारे भाई जिला लेवल पे, राज्य लेवल पे, फिर देश लेवल पे, विदेश का नाम पूरे दुनिया में रोशन कर सके। और पहलवानी का इतिहास बहुत पुराना रहा है, चाहे गामा पहलवान हो या दारा सिंह हो या सुशील कुमार हो, इन्होंने देश की मिट्टी का नाम पूरे दुनिया में मनवाया है। और मैं चाहूंगा कि हमारे भी भाई इस अखाड़े से ऊपर उठे और संभाल कर लड़ाई पूरे दुनिया में मनवाने का काम करे। और इन बातों के साथ मैं 2 शब्दों के साथ अपनी बातों को समाप्त करना चाहूंगा कि उठ बांध कमर क्यों डरता है, उठ बांध कमर क्यों डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। अगर आप लोगों का साथ मिला तो फिर काम मुझे जैसी जरूरत होगी मैं आप लोगों के लिए 24 घंटा खड़ा रहने का काम करूंगा। और एक खास बात कि आज विधानसभा सत्र का लास्ट दिन था, हमारी बात कल विधानसभा के माननीय विधायक पवन यादव जी से भी हुई थी। मैंने उनसे रिक्वेस्ट किया है कि कल थोड़ा सा भी अपना वक्त हमारे क्षेत्र के लोगों को दीजिए, हमारे पहलवान के हौसला को बुलंद करने का काम कीजिए। उन्होंने मुझसे वादा किया है कि रात तक वो कंफर्म करवाएंगे। अगर रात तक उनका कंफर्मेशन कॉल